गाइज ओप्पो Reno6 मतलब सबसे पहले तो इसका डिज़ाइन ही बहुत ही ज़्यादा पसंद आ जाता है लोगों को। मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा इसका डिज़ाइन। गाइज इस फ़ोन में आपको मिल जाता है मीडियाटेक डायमेंसिटी 900U का प्रोसेसर, जो गेमिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। गाइज ऐसा प्रोसेसर इंडिया में फर्स्ट टाइम आया हुआ है, मतलब गेमिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा हार्ड प्रोसेसर है। और साथ ही साथ इसमें आपको मिल जाता है 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा और 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, जो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। इसका कैमरा भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। इसके कैमरे में DSLR का फीचर दिया हुआ है, बोके फ्लेयर पोर्ट्रेट वीडियो का। इसके बारे में मैं पहले से शॉर्ट्स बना चुका हूं, तो आप उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप उसे भी जाकर देख सकते हो। इस फ़ोन में आपको एक और एडवांटेज मिल जाती है कि 28 मिनट में आपको 100% चार्जिंग का फुल सपोर्ट मिल जाता है। मतलब इसका बैटरी भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है दिया गया है। 65 वाट के चार्जिंग सपोर्ट के साथ आपको इसका मैसिव बैटरी एक दिया गया। ओवरऑल देखा जाए तो गाइस ये फ़ोन बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है गेमर्स लोगों के लिए। इसमें बहुत ज़्यादा हार्ड प्रोसेसर दिया गया है। मतलब ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है अगर आप एक गेमर हो तो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब